और मौसम का जिक्र करेंगे तो मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम शदीद गर्म रहा। मैदानी इलाकों में गर्द आलूद हवाएं चली। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद में मौसम गर्म और खुश्क रहा। पंजाब के बेशतर अजला शदीद गर्मी की लपेट में रहे। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में मौसम गर्म, जबकि जनूबी अजला में शदीद गर्म रहा। कराची में आज भी वक्फे वक्फे से तेज़ हवाएं चली। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम गर्म और मरतूब रहने का इम्कान है। ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने की तवक्को है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।